हेलो मैम। बीएमसी वाला हमेशा मैम ये राइट। थोड़ा डिस्टेंस नहीं मैम प्लीज। मैडम भैया मैडम आप कैप निकालो ना। मैडम एक कैप। नहीं मास्क निकाला बहुत बड़ी बात है ना। हाँ बीएमसी वाले पूछ रहे हैं। हाँ ओके हमेशा मैम एक मिनट। अच्छा मैम किसको मेरा भी खींच देते हैं बस क्या है। मैडम एक फोटो कर दे रहे। हाँ बना एक मिनट हमेशा जी एक मैम। फोटो मजा मैम। मैम सेंटर हाँ चले जाओ। मैम किसको दे दो सरोज भाई सरोज भाई फोटो एक मूवी जाओगे थैंक यू मैं थैंक यू मैम।